हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर रीना मून मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपको फ्रिक्वेंटली कफ एंड कोल्ड हो रहा है, आपको नज़ले की शिकायत है, प्लस आपको आम की शिकायत है, तो इस कंडीशन में आपको कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए जो इसके लिए बहुत इफेक्टिव है। तो इसके लिए आपको वीडियो के एंड तक बने रहना होगा। तो इससे पहले अगर आप मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आगे आने वाले सारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहिए। तो चलिए दोस्तों, आज की हम मेडिसिन की बात करते हैं। काली म्यूरेटिकम। काली म्यूरेटिकम एक बहुत ही इफेक्टिव बायोकेमिक साल्ट है जो सूसलर के 12 साल्ट्स में से एक है। डॉक्टर सूसलर्स ने अपने स्टडी के अंतर्गत पाया गया कि जो हमारे बॉडी है वो 12 साल्ट से बनी हुई होती है, उसमें से एक सॉल्ट है काली म्यूरेटिकम। डॉक्टर सूसलर ने ये भी बताया कि अगर अपने जो 12 साल्ट्स होते हैं इनमें से किसी एक की भी अगर कमी या फिर अधिकता हो जाती है तो हमारे शरीर में बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं। तो इनको बैलेंस करने के लिए हमें इन सॉल्ट्स की पूर्ति करनी होती है। तो कौन कौन सी प्रॉब्लम्स होने पे कौन कौन से सॉल्ट्स की आवश्यकता होती है, तो इसके लिए आज हम बात करेंगे काली म्यूरेटिकम के बारे में। काली म्यूरेटिकम भी एक सूसलर के 12 साल्ट्स में से एक है। तो अगर क्या क्या सिम्टम्स आए तो हम समझें कि काली म्यूरेटिकम की जो आवश्यकता है हमारे शरीर में हमें, तो आज हम बात करेंगे काली म्यूरेटिकम के बारे में। तो अगर आपको कौन कौन से सिम्टम्स आते हैं तो इस मेडिसिन का यूज़ करना होगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करेंगे इसके एक्शन के बारे में, काली म्यूरेटिकम के क्या क्या एक्शंस होते हैं जिसको हम सेंटर ऑफ अफेक्शन ले सकते हैं। तो सबसे पहले ये जो मेडिसिन होती है वो म्यूकस पर काम करती है। अगर आपका म्यूकस बहुत ही ज़्यादा बन रहा है, आपके बॉडी से जितने भी म्यूकस डिस्चार्जेज हैं, लाइक आपके नाक से बहुत ही ज़्यादा स्नीजिंग हो रही है, आपको नज़ले की शिकायत रहती है, प्लस आपका म्यूकस है वो बहुत ही ज़्यादा बन रहा है, साइनस की प्रॉब्लम है, आपको एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम है, प्लस आपके कान से अगर किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया है, उससे मवाद आने लग गई है, आपकी आँखों में कंजक्टिवाइटिस हो गया है, आँखों से कुछ स्टिकी सा फ्लूइड निकलने लग रहा है, प्लस अगर फीमेल्स में कोई ल्यूकोरिया की समस्या हो गई है, अगर आपके आम की समस्या है यानी कि आपके जो स्टूल है उसके साथ म्यूकस का सिक्रेशन हो रहा है, तो इस कंडीशन के लिए ये काली म्यूरेटिकम मेडिसिन है वो बेस्ट मेडिसिन होती है। मतलब कि ये जो मेडिसिन होती है वो म्यूकस डिस्चार्ज के लिए बेस्ट मेडिसिन होती है। तो इसका एक तो स्पे रिएक्शन ये हो गया कि ये म्यूकस डिस्चार्जेस पे काम करती है। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है ये सब एक्यूट इन्फ्लामेटरी कंडीशन, यानी कि अगर आपकी जो प्रॉब्लम फ्रिक्वेंटली हुई है, आपको 15-20 दिन हुए या फिर 1 महीना हुआ है, तो इस कंडीशन में अगर आप ये मेडिसिन यूज़ करेंगे तो ये आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगी यानी आपके शुरुआती लक्षणों के लिए बहुत ही बेस्ट मेडिसिन होती है। तो अब हम बात करते हैं सिम्टम्स के बारे में कि मेडिसिन के क्या क्या सिम्टम्स हो, अगर आपके क्या क्या सिम्टम्स हैं तो आप मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम स्टार्ट करते हैं तो माउथ से, अगर आपके जो टंग है वो बहुत ही वाइट कोटेड है, प्लस हाथ में थोड़ा सा ग्रेस दिखाई दे रहा है आपको, इसके साथ ही आपको फ्रीक्वेंटली टोनसिल्स हो रहे हैं, टोनसिल्स में भी आपके जो टोनसिल्स हैं उस पर काफ़ी इनलार्ज है टोनसिल्स, उसमें वाइट वाइट पेचेस बन रहे हैं, तो इस कंडीशन में आपको काली म्यूरेटिकम मेडिसिन काम करेगी। 6x की पोटेंसी में ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन रहेगी। अगर आप इस मेडिसिन का यूज़ करेंगे तो ये आपके जो टोनसिल्स की प्रॉब्लम है वो बिल्कुल क्योर हो जाएगी। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट मेडिसिन की जो नेक्स्ट सिम्टम्स की बात करें तो वो है हेड। अगर आपके फ्रिक्वेंटली डेंड्रफ बन रहा है, डेंड्रफ बहुत ही ज़्यादा बन रहा है, प्लस वाइट कलर के फ्लेक्स बन रहे हैं हेड में बहुत ज़्यादा, इसके साथ इचिंग हो रही है, बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है, तो इस कंडीशन में आप काली म्यूट 6x की पोटेंसी ले सकते हैं 4 टेबलेट दिन में 3 बार, ये आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगी। इसके अलावा बात करें हम ईयर की, अगर आपके कान में इन्फेक्शन हो गया है, कान में मवाद आने लग गई है या कान में कुछ स्टिकी सा फ्लूइड निकल रहा है, पस का फॉर्मेशन हो गया है या फिर इन्फेक्शन हो गया है, तो इस कंडीशन में आपको काली म्यूरेटिकम 6x की पोटेंसी में लेनी है 4 टेबलेट दिन में 3 बार। आधा कप गुनगुने पानी में आपको 4 टेबलेट लेके घोल लेनी है, प्लस पी लेनी है, ये आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देंगी।
ये मेडिसिन आप थोड़े दिन तक कंटिन्यू यूज़ रखेंगे तो जो आपका इन्फेक्शन है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, प्लस आपका जो मवाद आना है वो भी बिल्कुल बंद हो जाएगा। कान से जो साउंड आ रहा है वो भी आपका आना बिल्कुल बंद हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट बात करें आइज़ की, अगर आपके आइज़ में कॉर्नियल ओपेसिटी हो गया है, आइज़ में बहुत खुजली हो रही है, प्लस इसके साथ ही कुछ फ्लूइड सा निकल रहा है, यानी कि जो थोड़ा सा स्टिकी सा है, तो इस कंडीशन में आपको काली म्यूर मेडिसिन अगर आप लेंगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। 6x की पोटेंसी में 4 टेबलेट दिन में 3 बार। इसके अलावा अगर हम नोज़ की बात करें, अगर आपको नज़ला हो गया है, फ्रीक्वेंटली आपको स्नीजिंग हो रही है, प्लस नाक से डिस्चार्ज आ रहा है, जो नाक से डिस्चार्ज आ रहा है वो वाइट कलर का है, प्लस आपको साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम है, जो सिक्रेशन है वो बार बार बन रहा है, फिर सही हो रहा है, फिर वापस बार बार बन रहा है, तो इस कंडीशन में अगर आप काली म्यूरेटिकम मेडिसिन का यूज़ करेंगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके भी आपको 4 टेबलेट्स दिन में 3 बार खानी होगी, ये बहुत अच्छा रिजल्ट देगी। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट बात करें, जैसे मैंने टोन्सिल्स के बारे में बताया, अगर आपको फॉलिकुलर टोन्सिल्स है तो ये आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगी। मोस्टली बात ये हुई कि ये जो सिक्रेशंस हैं, जितने भी बॉडी के सिक्रेशंस स्पेशली अगर वाइट कलर के हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट देगी। इसके साथ ही अगर हम बात करें, अगर फीमेल्स है उसमें ल्यूकोरिया की समस्या है, ल्यूकोरिया भी स्पेशली अगर वाइट थिक डिस्चार्ज है ल्यूकोरिया का, तो इस कंडीशन में ये बहुत बढ़िया मेडिसिन है, तो आप काली म्यूरेटिकम मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। दिन में 3 बार 4 टेबलेट्स, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट बात करें स्किन की, अगर आपको एक्जिमा हो गया है, स्किन में बहुत ज़्यादा खुजली होने लग गई है, स्पेशली बच्चों में अगर खुजली होने लग गई है, तो इस कंडीशन में अगर आप काली म्यूरेटिकम मेडिसिन का यूज़ करेंगे तो ये बहुत अच्छा रिजल्ट देगी आपको। इसके अलावा अगर आपको रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करें, अगर बहुत ही कफ बन रहा है आपको, फ्रीक्वेंटली बार बार कफ बन रहा है, कफ वाइट कलर का आ रहा है, तो इस कंडीशन में आप काली म्यूरेटिकम अगर मेडिसिन का यूज़ करेंगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मेडिसिन को थोड़े दिन कंटिन्यूस रखेंगे तो आपको जो कफ वाली समस्या हो बिल्कुल क्योर हो जाएगी। वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताइए। इसके साथ ही साथ अगर अभी आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि जैसे ही वीडियोस डालो मैं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। ऐसे होम्योपैथिक से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस मैं अपने चैनल पे डालती रहती हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।